So, this is a representation of not just the Mojosh or the angels. This is a representation of each one of you sitting over here and everybody who's not turned up as well right now. Thank you. So, thank you very much for this beautiful sculpture. Thank you very much for this beautiful essence. And it's all our essence put together that it does. I just love all the kind of social work that Shahana and her organization are doing, Maya Ma'am, every one of them there. Recently I was connected with them for another wonderful movement which is about women empowerment. And today they're doing something which is, you know, trying to win the hearts of people and spread messages to spirituality through a book, which is fantastic. There's, you know, book reading, music, art, it's a very effective medium of spreading messages. I've always felt that. Through a song, you can affect humanity, you can impact humanity, you can influence humanity with the right kind of message. So I relate to these kind of causes a lot, and I'm proud to be associated, and I'm looking forward to being a part of the song that will be created as part of all the angel stories of home. Okay, what inspired you more? Profile. So I think what inspires me is their passion and emotion. And when people are really, really emotional and sincere about something, so that really inspires me. And I'm a passionate person myself, and I do everything because of passion. Even my art, my music, the fact that I'm the way I am, what I am today, it's all because of the passion and emotion. I can't think from my mind, I'm very hard. Okay, Shubhani, apart from this, what happened in the future? So there's a lot happening. We're creating a very interesting song called Set Me Free, and that's a song which is going to be a Halloween special, and we have the famous Rita Chadha featuring the song. It's a single, it's going to be released on Halloween. Before that, just a few days, abhi aapne dekha ki situation kitni tense hai, there's been war, almost war which has been happening at the border. मैं हाल ही में वहीं उसी बॉर्डर के उन्हीं जवानों के लिए परफॉर्म करके आई थी रजौरी में. रजौरी इज द इंडो पाक बॉर्डर, जहाँ से आप पाकिस्तान पाकिस्तान एंड आई रियली माय हार्ट गोज़ आउट टू ऑल दो सोल्जर्स. वीकली मैंने एक गाना बनाया है जिंदगी क्यों मैं खुद से मिलूँ, विच इज क्वेश्चनिंग द फैक्ट कि ये सब क्यों हो रहा है, यू नो व्हाई कांट वी ऑल लिव इन पीस. माय सॉन्ग विल बी रिलीज इन द नेक्स्ट 1 week टाइम. इट इज़ अबाउट एंटी टेररिज्म. सो इट इज़ माय ट्राई टू पीपल, माय अपील टू पीपल, लेट्स ऑल फाइट टेररिज्म. लेट्स अपील टू ऑल दोज सो कॉल्ड टेररिस्ट की कहीं उनके ताकि हम उन पर ही कुछ बदलाव, कुछ इफेक्ट ला सकें थ्रू आर म्यूजिक, थ्रू द मैसेज फ्रॉम द आर्टिस्ट. थैंक यू. हां मैम, चेकअप कर लो सर, ये परवा चेकअप कर. नहीं उसकी बाइट की सपोर्ट में उसकी फुटेज में चल जाएगी. Thank you.
खान का डायलॉग आपको याद नहीं है कि अगर कोई कुछ चाहे तो कायनात भी उसके लिए रास्ते खोल देती है. आई डोंट नो, आई एम वेरी बैड एट डायलॉग्स, बट शाहरुख खान का ये डायलॉग सबको याद है. तो इसलिए मुझे नहीं लगता है ज़िंदगी में कोई भी चीज़ मुश्किल है. अगर आप एकदम ठान लो कि आप कर लोगे तो हो जाती है काम. आपने भी एक मुकाम पाया है, मतलब इंस्पिरेशन किसको कंसिडर कर सकते हैं, कौन से इंसान को, कि मॉनेटरी बहुत सारा पैसा कमा लिया कोई इंसान या नाम कमा लिया, व्हिच इज द रियल इंस्पिरेशन फॉर एन इंडिविजुअल? आई थिंक योरसेल्फ. आप अपने आप को चैलेंज करते रहिए तो फिर आपका मुकाम आपके पास आ ही जाता है. आप जाते हो नहीं, वो आपके पास आ जाता है. मुझे लगता है अपने आप को ये चैलेंज करना एक बहुत बड़ी बात है. हमारे कंट्री में सारे इंस्पिरेशनल लोग हैं, मतलब वुमेन की बात करें या मेन की बात करें, पॉलिटिकल फिगर्स हैं या बिजनेस लीडर्स हैं, आपको भी किसी से इंस्पायर्ड हुई हैं? नॉट रियली. सच बात बोलूँ तो नॉट रियली. आपके हस्बैंड ही इतने सक्सेसफुल हैं हर फील्ड में, मतलब जी जी एंटरटेनमेंट में या पॉलिटिक्स में? जी ऑफकोर्स, एज उनके पार्टनर होने के बतौर मैंने उनके उनसे बहुत कुछ सीखा, खास करके उनका डिटर्मिनेशन और कॉन्फिडेंस, जो कि मैं कह सकती हूँ कि आज इंडस्ट्री में वो उन गिने चुने लोगों में से है जिन्होंने अपने आप को सेल्फ मेड जिसको बोलते हैं बनाया, और बिहार से आके और एकदम चॉकलेट हीरो नहीं होते हुए भी उन्होंने अपने लिए एक ऐसा मुकाम बनाया, चाहे वो एक्टिंग में हो चाहे पॉलिटिक्स में हो, लेकिन उन्होंने जो चीज़ चाही थी वो पा के ही रखी. उसके अलावा सोनाक्षी की बात करें तो अकीरा में उन्होंने कमाल दिखाया था अभियान का, और वो भी एक इंस्पिरेशन बन गई काफ़ी लोगों के लिए, क्योंकि अकीरा जो फिल्म है तो मतलब हीरोइन सोनाक्षी, लेकिन वो हीरो के तौर पे कह सकते हैं, तो एक नया ट्रेंड लाया है कि हीरोइन जो है अपने बलबूते पे फिल्म चला. जी मुझे लगता है आजकल जो वुमन एम्पावरमेंट का टाइम चल रहा है और लड़कियाँ औरतें अपने आप को हर फील्ड में एक्सेल कर रही है हर जगह, जब सोनाक्षी ने ये फिल्म मुर्गदास सर ने जब उसको ऑफर किया था तो उसको एक मिनट के लिए भी नहीं सोचना पड़ा कि मैं इसके लिए हाँ बोलूँ या ना बोलूँ, बिकॉज शी न्यू कि मुझे इस फिल्म के थ्रू मुझे बहुत सारी औरतों को मैं पहुँच पाऊँगी जो कि अदरवाइज इम्पॉसिबल है, और अकीरा बन के मैं बहुत कुछ कर पाऊँगी, इसलिए उसने ये फिल्म करने के लिए अपना मन बना लिया था. थैंक यू.